Hi, this is Priyanka Chopra and you are watching Channel Y. The biggest South Asian media group, Y Media. Y Media. Y Media Group, established in 2001, is a media company with a 360-degree approach in reaching our audience over five platforms: television, radio, newspaper, online news portal, and mobile app. Y Media has newspaper, midweek, radio, South Asian Pulse. Hi, I'm Amitabh Bachchan, and you're listening to South Asian Pulse. Hi, this is Amir Khan, and you're listening to South Asian Pulse. All English 24/7 television network and Y Media Plus. You are watching Channel Y. Channel Y. Y Media Group's Ground Zero Report. From Parliament Hill. To Queen's Park. To Y Media's studios. Prime Minister, welcome. It's a pleasure to be here. It's a pleasure to be back. Is the official media partner for TIFF. This is an exclusive show all about the Toronto International Auto Show. So Cam's going to tell us more about the amazing vehicle. Hi, this is Yella Kampal with Y Media. Today we are here at the 2023 Canadian International Auto Show. We're going to I'm Ria Khan, and on behalf of Y Media, welcome to Channel Y. One Y Media Group welcomes you to Channel Y once again. Host Ramona Singh, and it's always great to start the show with you. Hi everybody, this is Yella Kanpal with Y Media today. Channel Y ke entertainment special major. Hello, Sat Sri Akal, Namaste, and Adab. This is Kripa Anand, and you're watching us on Channel Y. Everyone, this is Pragya Dewan, and you're watching me on Y Media. This is Vinay Sharma, reporting from Chandigarh, Channel Y. Online, SouthAsianDaily.com, the biggest South Asian media group, Y Media. Banenge Yuvaraj, Hamare Ram, Bhavad Purvanand Chai. Hanwar Music and Dance Productions presents Ram Leela, Prince of Ayodhya. Premiering at the First Ontario Concert Hall, Hamilton. The first show is in the evening on August 10th at 6 p.m. The second show is in the afternoon on August 11th at 2:30 p.m. Tickets are available for purchase on Ticketmaster. This grand cultural event brings Lord Ram's timeless epic to life through captivating dance, music, and theater, showcasing the rich cultural heritage. Ram, Ram, Jai Jai Ram. Raghav naam param sukh dham. Ram Ram Jay Jay Ram. Raghav naam param sukh dham. Ram Ram Jay Ram. Raghav naam param sukh dham. Hello and welcome to Y Media Group. This is Kripa Anand, and today we have two very special guests with us here.
to divine souls who are using their every breath to transform lives across the world using storytelling. जैसे कि आपने चैनल Y एंड रेडियो Y पे ऑलरेडी देख लिया होगा, हमारे साथ हिमंत जी एंड वैशाली जी जुड़े हुए हैं जो कि लेके आए हैं रामलीला और राम्स प्ले एज यू कैन कॉल इट, जो कि प्रीमियर होने जा रहा है अगस्त 10th एंड 11th को ओंटारियो के फर्स्ट ओंटारियो कॉन्सर्ट हॉल इन हैमिल्टन. सबसे पहले आपका स्वागत करते हैं, बहुत बहुत स्वागत है आपका वाई मीडिया में हिमंत जी एंड वैशाली जी. जय श्री राम. जय श्री राम. थैंक यू सो मच जी. बिल्कुल. एंड यू नो टू बिगिन विद, जितने भी व्यूअर्स ये फर्स्ट बार देख रहे हैं, सबसे पहले तो आप उनको प्लीज समझाइए कि रामलीला होता क्या है एंड व्हाट कैन दे एक्सपेक्ट इन टर्म्स ऑफ ड्रामा, एक्शन, इन टर्म्स ऑफ थिएट्रिकल परफॉर्मेंस, क्या उम्मीद लेके जा सकते हैं वो. आप बोलिए जी. रामलीला कहाँ से शुरू करूं? रामलीला हम सब के रग रग में है, बचपन से सुनते आए हैं राम की कथाएं, और ये शायद कुछ अच्छे कर्म किए होंगे कि कुछ लीला का मंचन जो है हमारा, हम आप तक पहुंचा पाएंगे. तो ये कोशिश है. और लीला से हम क्या नहीं सीखते, रामलीला से संस्कार, रामलीला से वैल्यूज, रामलीला से हम हाउ टू बिहेव इन दिस वर्ल्ड, किस तरीके से लाइफ को जीना चाहिए, वो सब सीखते हैं. और उसी को, उसी कथा को हम मंच पे लेके आए हैं और आप सब जरूर आए और उसके साक्षी बने. जी जी. यू नो जब मैं छोटी थी तो दूरदर्शन पर रामायण आती होती थी उस टाइम पे, एंड आई रिमेम्बर वॉचिंग इट विद माई ग्रैंड पेरेंट्स. तो दादू दादी हमेशा कहते थे कि रामायण में ना लाइफ लेसन्स छुपे हुए हैं, एंड वो हिडन लाइफ लेसन्स हैं. यू हैव टू जेन्युइनली नो द स्टोरी एंड उसके पीछे का आपको रीज़न जानना पड़ेगा, क्योंकि हर चीज़ के पीछे एक रीज़न है, एक वजह है. बहुत कुछ सिखाया रामायण ने हमें, यू नो आपके धर्म का मतलब क्या होता है, डिवोशन क्या होता है, लॉयल्टी क्या होती है इन ट्रू सेंस, एंड मोस्ट ऑफ ऑल परिवार के साथ आपको हर टाइम हर समय खड़े रहना होता है. ये चीज़ें आई थिंक बहुत ही स्ट्रॉन्गली अपब्रिंगिंग में है हमारे, एंड इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट आई थिंक कि हम आने वाली जनरेशन में भी ये सेम जो शिक्षा है वो आगे वाली पीढ़ी में भी लेके जाएं. तो आई थिंक पनवर डांस एंड म्यूजिक प्रोडक्शंस जो है वो बहुत ही बड़ा रोल प्ले कर रहा है इसमें टू टेक द कल्चरल हेरिटेज फॉरवर्ड. तो क्या सिग्निफिकेंस आपको लगती है इसमें, इफ यू वॉन्ट टू एड एनीथिंग? मैं कहूंगा कृपा कि इसमें जिनको हमें मैसेज पहुंचाना है ना जी, बाकी जो हमारे उम्र के हैं वो सब तो राम जी की स्टोरी को जानते हैं जी, लेकिन हमें पहुंचाना है यूथ तक, हमें पहुंचाना है बच्चों तक, जो हमारा कल है. तो इसलिए इस रामलीला में जी, कम से कम 80 के आसपास यूथ है, 99% यूथ है जिन्होंने अपनी आवाज दी है, गाया है उसमें और डांस कर रहे हैं. तो यूथ में जब ये कहानी पहुंचेगी, यूथ में जब ये लाइफ लेसन्स पहुंचेंगे, तो आप सोचिए कितना बदलाव आ सकता है इस जनरेशन में, कि भाई कम से कम जीना सीखेंगे, कम से कम वो किस तरीके से माँ बाप के साथ बिहेव कर करें, किस तरीके से अपने सिबलिंग के साथ प्यार से रहें, किस तरीके से अपनी जिम्मेदारियों को, अपनी ड्यूटीज को निभाएं, किस तरीके से वो जीरो से अगर कुछ ऐसा हो जाए जिससे कि वो बैठ ना जाए, उसी वक्त खड़ा होना चाहिए और उनको एक मोटिवेशन जैसा फील करना चाहिए रामायण से, और जीरो से हीरो बन के एक इतने बड़े किंग को डिफीट किया है, तो क्या नहीं है रामायण में. बड़ा सुंदर तरीके से वैशाली जी एक्सप्लेन करती हैं अब कि रामायण की कथा कहां से शुरू हुई और आज तक चल रही है. वेरी नाइस. देखिए कुछ तो बात होगी ना इस राम कथा में, कुछ तो बात है कि सिर्फ जो इंडियन सबकॉन्टिनेंट है वही नहीं,
आप थाईलैंड जाएंगे तो वहाँ रामाकियन के हिसाब से होता है कुछ, लाओस में जाते हैं तो वहाँ भी रामलीला का मंचन है, तो एक कथा कंबोडिया में है, इंडोनेशिया में है, तो भारतीय सबकॉन्टिनेंट से उठकर एक कहानी सबसे ज्यादा फेमस होती है। और रामचरितमानस एक ऐसा एपिक है, इस तरह का ग्रंथ लिखा गया है जिसमें नवरस नहीं एकादश रस है, 11 रस जो है ना, नवरस तो डिफाइन किए हैं नाट्य शास्त्र में जी, जी। और उसके अंदर तो 11 के 11 रस है, तो इस तरह का ग्रंथ है वो। और हम अपनी शिक्षा अपने जैसे बताए हेमंत जी ने आगे के जनरेशन को देना चाहते हैं। मैं जब हेमंत जी को देख रही थी, जब इसकी कोरियोग्राफी कर रहे थे, जब इसका म्यूजिक सोच रहे थे, अगर आपको मालूम हो तो 2016 में हमने कृष्ण कथा की थी जी बिल्कुल, उसके बाद से ही हेमंत जी हमेशा सोचना चाहते थे कि राम की कथा कहें, लेकिन जब राम की कथा कहने बैठते तो कृष्ण का जो पहले हमने म्यूजिक किया है वही म्यूजिक सामने आता, वही कथा सामने आती। तो सबसे पहले तो इन्होंने भजन लिखने शुरू किए, भजन करने शुरू किए, राम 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 राम, कुछ साल तो बस यही चला। उसके बाद इनको प्रेरणा मिली और इनकी कलम से अच्छे गीत लिखे गए, फिर इनका एक विजन बना कैसे कौन सा सीन होगा, किस पर क्या बजेगा, यहाँ तक कि एक एक जो धुन है उसको गाकर फिर उस पर इन्होंने कहा है कि इस पे फ्लूट ऐसे बजेगा, सारंगी ऐसे बजेगा, उसका म्यूजिक अरेंजमेंट भी। तो वो मैं उस इनकी जर्नी की साक्षी हूँ, क्योंकि घर में मैंने देखा है कि पहले बात से सीन से लेकर अंतिम जो राम जन्म से लेकर राज्य तक किस तरह से ये कहानी आगे बढ़ी है उसकी साक्षी मैं भी हूँ। तो मैं और का के अंदर भी हेमंत जी जब कभी सिखाने लगते हैं तो कभी अंगद बनकर सिखाते हैं, कभी वो प्लेफुलनेस है उनके रोल में व्यक्तित्व में, तो कभी वो किसी को विश्वामित्र का रोल समझाते हैं, कहीं दशरथ बनकर अपनी पीड़ा का बताते हैं, तो कहीं पर रावण का रूप दिखाते हैं। तो जब वो सिखा रहे थे तो मुझे ऐसे लग रहा था ये तो तेरे को जी रहे हैं बिल्कुल, और जिस श्रद्धा के साथ जिस लगन के साथ ये अपने विद्यार्थियों को सिखाते हैं वो तो सभी जानते हैं जो भी इनकी कक्षा में हमारे यहाँ आते हैं कभी भी। लेकिन मैं ये कहना चाहूंगी कि जिस तरह से हम लोग अपनी बात करते हुए कहते हैं ना कि भाई अब तो मेरा जो बच्चा है उसका जूता और मेरे पाँव का जूता सेम हो गया है, तो अभी हमारे बच्चे जो हैं तो कितनी खुशी होती है जी। वही खुशी एक गुरु को भी होती है जब उसके शिष्य बहुत अच्छा काम करते हैं जी। और हर गुरु की अभिलाषा भी यही है कि उसके शिष्य उससे भी आगे जाए। तो ये सारे जो बच्चे हैं, ये जो इतने मेहनत कर रहे हैं, छोटे छोटे थे जिनको हेमंत जी ने कैसे ना फिंगर फिंगर थम थम ऐसे करके इसमें कई बच्चे ऐसे हैं जो 5 साल के थे और आज 18 साल के हैं ओके। और ऐसे सीखकर उन्होंने गीत गाए हैं इसके। तो जो गाने वाले हैं वो भी इसमें कितने सारे, जो म्यूजिक ट्रैक है उसका उसमें भी यूथ ने गाया है, जो परफॉर्म कर रहे हैं वो भी यूथ है। तो ये एक अंदर एक सुखद अनुभूति तो है ही, लेकिन इसके साथ साथ मैं ये कहूंगी कि हमें एक प्रयास करना चाहिए एज अ कम्युनिटी कि जब हमारे धार्मिक ग्रंथों पर कोई कार्य होता है, जब उसकी हमारे को हम सेपरेट नहीं कर सकते, हमारे धार्मिक ग्रंथ में कला छुपी हुई है। आप मंदिर भी जाएंगे तो देखेंगे भजन कीर्तन होता है, कोई हमारा जीवन का ऐसा कोई फंक्शन ही नहीं है जो संगीत के बिना हो। तो जो म्यूजिक एंड डांस है वो एक बहुत इंटीग्रल पार्ट है, हमारे पार्ट ऑफ लाइफ है, वे ऑफ लाइफ है ये हमारा। तो जब हम उसके द्वारा कोई अपनी कथा का मंचन करते हैं तो मैं यही कम्युनिटी को कहना चाहूंगी कि उसको सपोर्ट करें। दूसरा, मेरा अनुभव भारत में कुछ अलग था और मेरा अनुभव जो है यहाँ पे कुछ अलग है। ये जो बाल मेरे सफेद है ना, ये धूप में सफेद नहीं हुए हैं, अनुभव में सफेद हुए हैं। इसीलिए मैं ये लिबर्टी लेती हूँ कि मैं आज आपके मंच से एक बात पहुंचा दूं, जो यंग बच्चे हैं और जो माँ बाप हैं जो अपने बच्चों को म्यूजिक क्लास में लेके जाते हैं, डांस क्लास में लेके जाते हैं, मैं आज सारे जो भी कोई विधा आप सीखते हैं उन सभी विधा को सीखने वाले जितने भी माँ बाप अपने बच्चों को लेके जाते हैं, ये मैसेज मैं उन सभी माँ बाप के लिए कहना चाहती हूँ। और वो ये कहना चाहती हूँ कि जीवन में सबसे पहले अपने बच्चों को
एक अच्छा ऑडियंस बनना सिखाया। जब बच्चे अच्छी ऑडियंस बनते हैं तो वो अच्छा सीख पाते। इसलिए जो लोग ऐसा सोचते हैं कि हमारा बच्चा इसका हिस्सा बना तो हम देखें, हमारा बच्चा इसके हिस्सा नहीं बना तो हम ना देखें, वो भावना से निकलकर आप अपने कला को तभी आगे तक ले जाएंगे जब सिर्फ परफॉर्मर नहीं अपने बच्चों को एक ऑडियंस भी बनाए। बहुत ही अद्भुत बात बोली आपने एंड आई थिंक सब लोग ये बात नहीं समझ पाते, स्पेशली कि यू नो अपने बच्चे को अच्छा परफॉर्मर तो हर कोई बनाना चाहता है, बट अच्छा ऑडियंस मेंबर ये सोच है जो ये इनकल्केट बहुत ही कम लोगों में होती है। एंड थैंक यू सो मच फॉर पॉइंटिंग दिस आउट। एंड मेरा आपसे अगला सवाल वही होने वाला था जिसके बारे में आपने बताया है, यू नो किसी भी नाटकीय रूपांतर में डिटेलिंग इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, साउंड इफेक्ट्स हो गए, पीछे से म्यूज़िक हो गया, पॉजेज हो गए, एंड एक्टिंग में आपको ऐसे घुसना पड़ता है कि आप ही वो किरदार हैं टू कन्विंस द ऑडियंस एज वेल एंड टू सेल देम दैट एक्सपीरियंस ऑफ अ लिविंग जर्नी, राइट? सो रिहर्सल्स के टाइम में अगर कोई एक मेमोरी आप शेयर करना चाहते हो या कभी भी रिहर्सल के दौरान आपको लगा हो कि राम भगवान साक्षात यहाँ पे हैं, कोई भी ऐसा मोमेंट अगर आप शेयर करना चाहते हो। हमारा मोमेंट तो वहीं से शुरू हो जब हम करते हैं मंगलानाम च कर्तारो रसानाम छंदसामपि योग लगन ग्रह बार तिथि सकल भय अनुकूल चर अरु अचर हर्ष युत राम जन्म सुख मूल। राम से बड़ा राम का नाम, और यही सबसे एक निवेदन है, नम्र निवेदन है कि राम के काम में आप सब भी अपना सहयोग दें। आइए, ये ना हमारा काम है ना आपका काम है, ये काम है राम का काम। इसमें श्रद्धा के साथ आइए और ये देखिए। बिल्कुल, एंड यू नो करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग, बट राम का जो जन्म था वो त्रेता युग में हुआ था, राइट? एंड अभी का जो युग चल रहा है वो काली युग चल रहा है। सो क्या आपको लगता है कि त्रेता युग वापस आएगा, क्या राम का जन्म फिर से होगा, या फिर इस काली युग में ही जितने भी हमारे व्यूअर्स देख रहे हैं क्या वो ऐसी चीजें कर सकते हैं अपनी लाइफ को और साधारण और सात्विक और सिंपल करने के लिए? राम आपको, बिना राम की ये दुनिया चल नहीं सकती। कुछ लोग ऐसे जरूर मिलते हैं इस दुनिया में जो राम को सोच के जीते हैं, और इसीलिए ये दुनिया चल रही है। कुछ लोग रावण की प्रवृत्ति ले लेते हैं तो कुछ राम की। बिल्कुल, मैं यही कहने वाली थी कि प्रवृत्ति की बात है, हमारे अंदर ही राम की प्रवृत्ति है और हमारे अंदर ही रावण की प्रवृत्ति है। हम अपनी प्रवृत्ति को किस तरह से किस दिशा में मोड़ते हैं, अपने स्वभाव को कैसा बनाते हैं, उसी में राम और रावण है। जैसे मैं कहूं कि मंथरा एक ऐसा किरदार है रामायण में जी जो दुर्बुद्धि है, और कभी भी हम आपके सामने ऐसे आपको व्यक्ति दिख जाएंगे जो आपके जीवन की सोच को बदल डालते हैं, आपके घर में विष भर देते हैं, आपके घर का सुख चैन सब ले लेते हैं। किससे? दुर्बुद्धि से, एक दुर्विचार से, एक गलत विचार से, एक गलत बात आपको कह देते हैं और आप अपने ही माता पिता के खिलाफ खड़े हो जाते हैं। कोई आपको कोई गलत बात कह देते हैं, आप अपने ही धर्म के खिलाफ हो जाते हैं। आप कोई भी बात आपको ऐसी कह दी जाती है कि आप अपना सब कुछ भूल जाते हैं कि क्या सही है और क्या गलत है। तो ये दुर्बुद्धि, ये मंथरा बुद्धि हमें कण कण पे अपने स्टेप स्टेप पे देखने को मिलती है और उससे बचना होता है। कह कई नहीं बनकर हमें उससे बचकर राम की प्रवृत्ति लानी पड़ती है। वैसे ही जितना भी नेगेटिव करेक्टर्स हैं, जितने भी पॉजिटिव करेक्टर्स हैं, ये सब हमारे समाज में है जी। सिर्फ हमें अपने आप को बताना होता है, चुनना होता है कि हमें क्या करना है, हमें इससे कैसे बचना है। और रामायण का प्रसंग, एक एक प्रसंग भक्ति से भरा हुआ, आदर्शों से भरा हुआ है, और हम जितना भी इसको समझाएं उतना कम है। कहानी वही है, उसको तरह तरह से ज्ञानी लोग कहते हैं,
और हमने भी अपना एक प्रयास किया कि किस तरह से ये कहानी हम कहें। बस थोड़ा सा ओरिजिनल तरीके से सोचा गया है, और डांस और ड्रामा के माध्यम से सोचा गया है। आप नृत्य देखेंगे, अगर युद्ध हो रहा है लेकिन नृत्य के माध्यम से युद्ध हो रहा है, अपने आप में देखिए कितना इंटरेस्टिंग होगा अगर आप सोचते हैं। और जो हमारी परंपरा है, जैसे गुरुओं की परंपरा है, तो उसी को हमने ऋषि वशिष्ठ के आश्रम को दिखाकर वही गुरुकुल की बात बताई है, संस्कारों की बात बताई है कि किस तरह से जो हमारे हिंदू संस्कार है एक एक कदम पर वो कितना इम्पोर्टेंट है। सीता स्वयंवर अपने आप में इतना सुंदर एक विषय है, स्वयंवर, वहां पे सीता जी एक तरीके से देखा जाए तो स्वयं वरण कर रही हैं कि जो भी, उसमें इतनी सुंदर बात है कि किसी भी समाज का कहीं का भी कोई व्यक्ति है लेकिन जो धनुष को तोड़ देगा वो सीता माँ उसका वरण कर लेंगी बिना किसी विचार के। तो एक एक बात पर म्यूजिक का, आर्ट का, ड्रामा का, थिएटर का एक परफेक्ट ब्लेंड है, एंड जो भी इसको देखेगा और सेट्स हैं, प्रॉप्स हैं, एनिमेशन है, हर चीज के साथ ये चल रही है ये कहानी। ये आपको ऐसा फील करेगा जो 3 घंटे की जैसे फिल्म होती थी ना, वो आप देखने जाते थे पहले के समय में, वैसा सा ही आप सोचिए। मैं तो ये कहती हूँ सब जगह सब लोग घूमने जाते ही हैं, तो जो टोरंटो में हमें जानते हैं उनको भी मैं यही कहूंगी कि थोड़ा सा बाहर निकलिए, ये मत सोचिए कि ये टोरंटो में क्यों नहीं हुआ, ये हैमिल्टन में क्यों है, थोड़ा सा नियाग्रा फॉल तक तो घूमने सभी जाते हैं, सोचिए कि हैमिल्टन में रामलीला का मंचन देखने के लिए आप सब पधारेंगे। एंड यू नो हिंदुइज्म में तो किसी भी चीज को हम गलत कहते ही नहीं है, या कोई चीज राइट हैंड ऑफ गॉड होती है या कोई चीज लेफ्ट हैंड ऑफ गॉड होती है, राइट? एंड बिल्कुल पनवर म्यूजिक एंड डांस प्रोडक्शन एक कल्चरल हेरिटेज को आगे लेके जा रहा है, राम को आगे लेके जा रहा है, राम नाम को आगे लेके जा रहा है जो कि हर एक के कण कण में बसा हुआ है। सो जाने से पहले हेमंत जी एंड वैशाली जी, इतनी प्यारी जो आपने बातें की हैं, आप कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन ज़रूर दें हमारे व्यूअर्स को कि वो कैसे यहाँ पे पहुँच सकते हैं एंड कैसे ये देख सकते हैं। एंड ऑगस्ट 10th एंड 11th को, यानी सैटरडे एंड संडे को प्रीमियर हो रहा है ये फर्स्ट ओंटारियो कॉन्सर्ट हॉल में इन हैमिल्टन। प्लीज जी, फर्स्ट ओंटारियो कॉन्सर्ट हॉल है ये शो है, और इसकी टिकट्स जो है टिकट मास्टर पे अवेलेबल हैं। आप रामलीला टिकट्स करके सर्च करेंगे, इन्फॉर्मेशन जरिए कि फर्स्ट ओंटारियो कॉन्सर्ट हॉल में ये शो है अगस्त 10th को, अगस्त 11th को। जो लोग ड्राइविंग ओके है वो 6 to 9 में आइए, जिन्हें लगता है कि नहीं उन्हें दिन देखना है वो अगस्त 11th को आइए, और परंतु आइए जरूर। आपके इस सैटरडे संडे के प्लान में हमारी रामलीला जरूर हो, बस यही आपसे निवेदन है। हम आपका बहुत श्रद्धा के साथ आपका इंतजार करेंगे और आप लोग जरूर आए। जी, मेरे सब व्यूअर्स से भी यही निवेदन है कि अगर आप ये सुन रहे हैं या अगर ये किसी ना किसी तरीके से आपके कान में पड़ा है, सो दिस माइट बी लॉर्ड राम्स कॉलिंग फॉर यू, एंड इसको बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा, एंड बिल्कुल आप पहुंच जाइएगा राम लीला देखने द प्रिंस ऑफ अयोध्या। बहुत बहुत शुक्रिया आपका हेमंत जी और वैशाली जी वाई मीडिया के साथ जुड़ने के लिए, एंड टू ग्रेस अस विद योर प्रेजेंस, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका। जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम। बनेंगे युवराज हमारे राम, भवतपुर आनंद छाए। हनुमान म्यूजिक एंड डांस प्रोडक्शंस प्रेजेंट्स राम लीला प्रिंस ऑफ अयोध्या, प्रीमियरिंग एट द फर्स्ट ओंटारियो कॉन्सर्ट हॉल हैमिल्टन। द फर्स्ट शो इज इन द इवनिंग ऑन ऑगस्ट 10th एट 6 PM। द सेकंड शो इज इन द आफ्टरनून ऑन ऑगस्ट 11th एट 2:30 PM। टिकट्स आर अवेलेबल फॉर परचेस ऑन टिकटमास्टर। This grand cultural event brings Lord Ram's timeless epic to life through captivating dance, music and theater, showcasing the rich cultural heritage. Ram Ram Jai Jai Ram, Raghav Naam Param Sukh Dham. परम सुखधाम।